अक्सर आपने भी ट्रेन में ट्रैवल कर रहे लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि एक चादर या तकिया ले जाने से क्या ही होगा। तो बता दूं कि ऐसा करने पर आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। दरअसल वेस्टर्न रेलवे ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें 2017-18 के दौरान चोरी हुई सामान की लिस्ट है, जिसके मुताबिक 1.95 लाख टॉवल, 81,736 बेडशीट, 55,573 पिलो और 7,043 कंबल चोरी हुए हैं, जिसकी वजह से रेलवे को हर साल करीब 2.5 करोड़ का लॉस उठाना पड़ता है। इसलिए अब रेलवे रिजर्वेशन के वक्त पैसेंजर से थोड़ी एक्स्ट्रा डिटेल लेने लगा है, ताकि अगर कोई पैसेंजर सामान लेकर रफू चक्कर हो जाए तो रेलवे उसे ढूंढकर अपने सामान की वसूली कर ले। ऐसे मामले में चोरी करने वाले पैसेंजर को रेलवे प्रॉपर्टी एक्ट 1996 के तहत 1,000 तक का जुर्माना और साल भर की सजा हो सकती है, और सीरियस केस में ये सजा 5 साल तक बढ़ सकती है।